महिमा देवी माँ की, महिमा देवी माँ की। जाकर आप अपने मन की इच्छा मांगे तो पूरी करेगी देवी माँ। अगर देवी माँ की कृपा रही तो तुम्हें जरूर संतान प्राप्त होगी बेटा। जय माता की। जय माता की। जय माता दी। जय जय माता दी। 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 हे देवी माँ, तूने हम पर कृपा की और हमारी रक्षा की। माँ हम पे कृपा कर, हमारी रक्षा कर माँ। लेकिन हमारी ये कामना पूरी कर देवी। मेरी बहू को अभी तक बच्चा नहीं हुआ, उसे संतान भाग दे माँ। देवी माँ कृपा करो। देवी माँ क्या मुझे जिंदगी में बांझे रखोगी? देवी माँ कुछ तो करो। देवी माँ जानबूझकर कोई अपराध नहीं किया। देवी माँ अगर अनजाने में कोई अपराध हमसे हुआ है तो मैं क्षमा कर दो। हम पे कृपा करो माँ, हम पे दया करो माँ। दया करो माँ। दया करो। जय करो। जय माता दी। जय माता दी। देवी के अनुग्रह से ये पुष्प गिरा है और तुम्हारी हर इच्छा पूरी होगी। माँ जय माता की। जय माता की। जय माता की। जय माता की। सुखी रहो जी। Ah, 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 ah
तूने ओ तन चू चू लिया तूने ओ मन मोह लिया तूने तन चू चू लिया तूने मेरे राजा मेरे बाजा ला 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 सुंदर सुंदर निर्मल कोमल मेरे हाथों से किसी की हत्या हो गई जिसका मैं अब अगर तूने मेरे प्राण ले लिए तो वो प्राण फिर कभी वापस नहीं आएंगे देवी क्या मैं तुम्हारे प्राण की भिक्षा दूं नहीं देवी मैं प्राण की भिक्षा नहीं मांग रहा हूँ जब तक मेरी पत्नी बच्चे को जन्म नहीं देती तब तक मुझे छोड़ दे तो ठीक है जब तक तेरी पत्नी संतान को जन्म नहीं देती तब तक मैं तुझे जिंदा छोड़ती हूँ तेरी पत्नी को संतान होने के पश्चात मैं आऊंगी और तेरे प्राण लेकर ही जाऊंगी याद रखना राघदेव जानकी तू गर्भवती है माँ अंबिका बेटा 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 माँ अंबिका की कृपा से तू पिता बनने वाला है हे नागदेवी जैसा मैंने तुमसे वादा किया था तुम आ गई तुम मेरे प्राण लेने आई हो तुम जानती नहीं कि मेरी पत्नी गर्भवती है और वो बच्चे को जन्म देने वाली है हमारे घर संतान होने वाली है मेरी बस यही विनती है कि जब तक मेरी पत्नी को बच्चा पैदा ना हो उसे क्षमा करके मुझे कुछ मत करना मेरी जान मत लेना वरना वो भी मर जाएगी मेरा बच्चा होने के बाद तू जो चाहे कर सकती है तू मेरी जान ले सकती है तब कुछ भी कर सकती है तू आपके लिए मुझे क्षमा कर दे कर रहे हैं कौन है यहाँ पर अब कोई नहीं बस नहीं बेटा मुझे डर लग रहा है कोई तो है ये आपका ब्रह्म है आप लोग अंदर जाइए सुखमय हो तू और बच्चा खुश रहे मेरा आशीर्वाद अब
देवी माँ, देवी माँ, तेरी कृपा से हमारे घर पे संतान हुई है। देवी माँ बेटा, देवी माँ की कृपा से तुझे पुत्र हुआ है। क्या हुआ माँ? क्या बात है बेटा, अकेले अकेले बेटे क्या सोच रहा है? कुछ नहीं, बस बस ऐसे ही। पिताजी आप छोटी छोटी बातों के लिए क्यों डरते हो बेटा? मैं कहाँ डरता हूँ? तुम्हारी ये हालत देखकर आश्चर्य हो रहा है बेटा। वो सांप आया है मेरी जान लेने के लिए। स्वामी, ये सब क्या है? ये नागिन आपके प्राण क्यों लेना चाहती है? बताता हूं। श्री शैलम में देवी माँ का आशीर्वाद लेने के बाद मैं अपने दोस्त से मिलने के लिए जा रहा था। तब जंगल में यही कुछ हुआ। ये बात मैं अपने सीने में दबा कर इतने सालों से घुट घुट कर मर रहा हूं, मैं जानता हूं। हे नाग देवी, तू मेरे परिवार वालों को कुछ मत कर। जैसे मैंने वादा किया था, तू मुझे डस ले और मेरी जान ले ले। नहीं नाग देवी, आप ऐसा नहीं कर सकती। आप मेरा सुहाग मेरे सामने उजाड़ नहीं सकती। मेरी संतान को कौन देखेगा? अगर आपको प्राण लेने हैं तो आप मेरे प्राण ले लीजिए नाग देवी। एक सुहाग के बिना एक औरत के क्या जीना? बोलिए नाग देवी, मेरे प्राण ले लीजिए, मेरे प्राण ले लीजिए। रुको रुको नाग देवी, वो निर्दोष है, उनके जगह मेरे प्राण ले लो नाग देवी, मेरे प्राण ले लो। नहीं नाग देवी, अगर आपको प्राण ही लेने हैं तो मेरे प्राण ले लीजिए, मेरे प्राण ले लीजिए नाग देवी, मेरे बच्चों को बख्श दो। मेरे प्राण ले लो नाग देवी, मेरे प्राण ले लो, मेरे प्राण ले लो, मेरे प्राण ले लो नाग देवी, मेरे प्राण ले लो नाग देवी। राजा, राजा, नागराज, मेरी नागराज, मेरी खातिर इस घर में आपने जन्म लिया नागराज, मैं उन सबको कुछ नहीं करूंगी नागराज, नागराज। बेटा देखो, हमारा नागराज बहुत भाग्यशाली है, इसने हम सबकी जान बचा ली, इसने हमारी जान बचा ली, हमारा बेटा बहुत भाग्यशाली है। हे देवी माँ, तूने अपनी करुणा हम पे दिखाई। माँ, माँ, ये सब कहां से आ गया? वो तो बच्चे के साथ खेल रही है। बाकी आश्चर्य की बात है माँ जी। नागिन यहाँ क्यों आई? जरूर इसका कोई संबंध है बच्चे से। हम लोग मिलके खेलते हैं, ठीक है? लुका छुपी खेलेंगे। नहीं, मेरे पास आओ। इतनी दूर क्यों बैठी हो? इधर आओ, आओ।